Hello and assalamu alaikum to the ones who are listening to me. Welcome back to another episode of The Candid Hour. Today's episode is really close to my heart. You know, I can't literally express my feelings and my love for Janabe Sayyida Sakina Salamullah Alayhi. So this episode is dedicated to her. I'm gonna recite a poem for her. I have unconditional love with her. I don't know, like, everybody in the Ahle Bayt is equally important and has highest ranks, but you know, I have some connection with Janabe Sayyida Sakina Salamullah Alayha. I want to be her servant, and you know, I want to do her duties, and you know, I want to work for her. So Allah meri kismat mein kare ki mujhe Pak Sayyida Sakina Salamullah Alayha ki naukriya mil jaye. I really want to go to her shrine, may Allah make the ways for it. So this is for her, this is dedicated to her. I'm literally, you know, shivering and, you know, full of emotions right now. Like, this topic is so close to my heart. She is the source of living for us. To go through our bad times, to go through our sad life, or to go through when life happens with us. When we look at her, the suffering she has gone through, I mean, that's beyond, like, I can't even imagine that. So, she's the hope for life for me, for all of us. The way she loved her father, the love between her and Mawla Imam Hussain alayhi salam is beyond. Nobody could ever compare to that love. And the sufferings she has gone through in such a young age is that's really beyond. So this is for her. Aaj ki nazm ka unwaan sakina, khud jisme risalat ke liye jaan sakina, karbal ke muhammad ka hai quran sakina, duniya bhi tujhe pehchaan sakina, bibi teri midhat pe ye baat badi hai, tu bhai se taskeene हुसैन इब्ने अली है. बीबी तेरी मिदहत में ये बात पड़ी है, तो बाईस से तस्कीने हुसैन इब्ने अली है. शब्बीर के घर नूर की बारिश सकीना, तौहीद की बेमिसाल लगारिश है सकीना. शब्बीर पे गाजी की सिफारिश है सकीना, दरबार पे ये तेरे गुजारिश है सकीना. जब हश्र में आलम तेरे कदमों में खड़ा हो, मैं भी कहीं तेरे गुलामों में खड़ा हो. और इस्लाम के एक ख्वाब की ताबीर है सकीना, शरीयत पे तेरी बन गई जागीर सकीना. शरीयत पे तेरी बन गई जागीर सकीना, करबल भी तेरे भाई की ताबील सकीना. और अब शाम की गलियों की है राहगीर सकीना, नाना तेरी उम्मत ने मुझे क्या प्यार दिया है, नाना तेरी उम्मत ने मुझे क्या प्यार दिया है, जिंदा की जुलामत ने मुझे मार दिया है. हाय सकीना. So this was for my Pak Sayyida Masooma Sakina Salamullah Alayha. Bibi ke amon ki aur bibi ki zindagi ki ek baat hi alag hai. Like, nobody could ever express it, you know, the sufferings you have gone through. So ab safar khatam ho raha hai, ye man ja raha hai, but we should not forget them. We should not forget their sufferings. Kabhi बैठ के सोचिएगा कि why they have done all this, why they have suffered a lot, क्या कुछ नहीं कुर्बान किया उन्होंने हमारे लिए. जनाब अली असगर की मिसाल ले ली, मतलब हर ही गम उनका अलग है, एक से बढ़कर एक है. तो उन्होंने, मतलब इसमें से उन्होंने सिर्फ ये हमारे लिए किया है. सो वी शुड नॉट फॉरगेट देम, वी शुड रिस्पेक्ट मुहर्रम सफ़र, यू नो. Even people have sex differences, we should not make differences among them, because wo Rasool Akram sallallahu alaihi wasallam ki aal hai, wo koi Shiyon ya Sunniyon ke nahi hai, wo hum sab ke hai. So you know, just spread peace and just on their days, and you know, unka ehtiram kiya kare.
पूरा साल होता है हमारे पास टू डू आवर स्टफ और अपने लिए जीने का, तो अगर ये 2 माह हम उनको डेडिकेट कर देंगे तो कुछ नहीं हो जाएगा, सीरियसली कुछ नहीं होगा. इफ़ यू डोंट पार्टी इन दिस मंथ्स, यू डोंट गेट मैरिड और लाइक हैव वेडिंग्स और सेलिब्रेट, यू नो, तो कुछ भी नहीं जाएगा. सीरियसली बिलीव मी, वो आपके लिए कुछ ना कुछ उसमें अच्छा ही होगा. सो प्लीज़ इसको शिया सुन्नी में डिवाइड ना किया करें या किसी भी सेक्ट में, वो हम सब के हैं, यू नो, एंड दे सफ़र फॉर ऑल ऑफ अस, नॉट फॉर अ पर्टिकुलर सेक्ट. सो स्प्रेड पीस एंड यू नो एहतराम करें प्लीज़ प्लीज़ अपने घर पे अपने बच्चों को, इवन यू आर नॉट शिया और यू बिलोंग टू एनी सेक्ट, अपने बच्चों को इनकी बातें बताएं, तरबियत करें इस चीज़ पर उनकी. आई हैव अ लॉट ऑफ फ्रेंड्स फ्रॉम अदर सेक्ट्स और मुझे याद है कि उनको पता ही नहीं होता था, उनको बेसिक्स, उनको मतलब कुछ भी नहीं पता होता था, और ये आल है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये हमारे दीन के लिए, हमारी दीन की सबसे बड़ी चीज़ों में से हमारे पास ये है. तो प्लीज़ उनके बारे में टेल योर चिल्ड्रन अबाउट देम, गाइड देम. और ये मैं कुछ झूठ नहीं बोल रही, ये अपने से नहीं कह रही कि मतलब कि नहीं पता होता, वाकई में नहीं पता होता. आई स्टिल रिमेंबर आई वॉज इन क्लास 9 और क्लास 10 मे बी, आई वॉज इन एट एन अकेडमी एंड देर वॉज 8 मुहर्रम मे बी. सो द गर्ल्स वर सिंगिंग सॉन्ग्स एंड प्लेइंग, यू नो, सो आई जस्ट सेड कि 2-3 दिन हैं मौला के, तो ज़रा एहतराम कर लेते हैं, लेट्स जस्ट डोंट सिंग सॉन्ग एंड ऑल दैट. एंड शी सेड कि उन्होंने जो किया हमारे लिए तो नहीं ना किया, हमने तो उन्हें नहीं कहा था ना करने को. एंड आई वॉज लिटरली स्पीचलेस. सो इसमें उसकी गलती नहीं है, जब उनको पता ही नहीं होगा तो फिर वो उनसे ऐसी चीज़ें ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं. सो नो मैटर वट सेक्ट यू बिलोंग और वट एवर बिलीव यू हैव, जस्ट टीच दैम, जस्ट टीच दैम अबाउट दैम टू रिस्पेक्ट मुहर्रम, टू रिस्पेक्ट मौला, टू लव दैम, कनेक्ट विद योर इमाम, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, ही इज़ प्रेजेंट फॉर अस, ही इज़ अवर इमाम, वो वक्त के इमाम है, सिर्फ शियों के लिए नहीं या किसी भी एक सेक्ट के लिए नहीं, वो सब के लिए है. सो जस्ट कनेक्ट विद हिम, टॉक टू हिम एंड यू नो यू विल फाइंड द पीस. मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से अपना कनेक्शन बांधिए, ही इज़ वेटिंग फॉर अस, ही इज़ द अवेटेड वन, हम उनसे जुड़ेंगे तो वो आएंगे, तो उनकी आमद के लिए, उनकी ज़ुहूर के लिए दुआ किया करें प्लीज़, यू नो. The world is going through hell. We really need it. So pray for his arrival. Allah Ta'ala Mawla ke zahur mein tajil farmaye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajjal faraja qaime ala Muhammad. Agar kisi ko meri koi bhi baat offensive lagi ho, I'm sorry for that. But these are the little things we need to change and we need to work on. So that's why I shared. I don't say ki sabhi ek jaise hote hain ya bahut se log bahut ehtiram karte hain. Mujhe pata hai aur unko bahut knowledge bhi hota hai. But I'm just saying ki jinko nahi pata, जिनको वर्क करना है वो काम करें. बट ये सिर्फ उन लोगों के लिए, हु नीड टू वर्क, हु नीड टू टीच. सो दिस इज़ फॉर यू पीपल, प्लीज़ टीच. एट द एंड आई जस्ट वॉन्ट टू से आई एम नॉट स्कॉलर, नो वन, आई एम जस्ट एन ऑर्डिनरी बीइंग, आपकी तरह आप ही की बहन हूँ मैं. सो बस ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, मैं भी सीख रही हूँ, आप लोग भी सीखिए, और हमें अपनी नेक्स्ट जनरेशन पर वर्क करना है कि हमें उन्हें सिखाएं. सो दिस वॉज फॉर ऑल दैट. सो दिस वॉज फॉर टुडे. मैंने वाकई में नहीं सोचा था कि मैं कभी ऐसे करूँगी, मेरी पॉडकास्ट के प्लान्स में भी ये नहीं था. बट दिस वॉज रियली क्लोज टू माई हार्ट, दिस वॉज वट आई रियली नीडिड इट फॉर माई सेल्फ. तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों से भी शेयर कर दूँ. सो थैंक यू फॉर लिसनिंग टू मी. अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.